सबका स्वागत है। ये बारिश का मौसम है, बच्चों को बहुत जल्दी खांसी और जुकाम हो सकता है। तो आज हम सीखेंगे एक दवाई बनाना जो बहुत आसानी से बन जाती है और उसको बनाने में बहुत कम समय लगता है। तो चलिए बनाना शुरू करें। सबसे पहले हमको अदरक चाहिए होती है, उसके बाद तुलसी, उसके बाद काली मिर्च और उसके बाद नींबू और उसके बाद गुड़ का पानी, उसके बाद गरम पानी। पहले अदरक और उसके बाद तुलसी, अब हम इस पीस करने वाले सबको गुड़ के पानी में डालेंगे। ऐसे चम्मच का सहारा लेके हम ऐसे धक्का देके सारे पीस को निकाल देते हैं। अब चम्मच से भी फंस जाए तो ऐसे, और उसके बाद हमको उसी चम्मच से ऐसे करके मिला देना चाहिए। और उसके बाद हमको काली मिर्च चाहिए और उसके बाद ऐसे ही डाल के उसको मिक्स करें। अब उसके बाद हमको नींबू डालना, उससे हमको स्वाद थोड़ा कड़वा लगता है। इसके लिए अब हम ये लास्ट डालते हैं। और उसके बाद हम पानी डालेंगे। अब हम इसको चम्मच निकाल के उसी में डाल के, और उसके बाद हम उस मिक्स चम्मच को ऐसे करके और इस गिलास को लाएंगे। एक हाथ से उसको पकड़ेंगे और एक हाथ से ऐसे डालेंगे। हमारी जूस तैयार है। ध्यान रखना कि तुलसी को धो के यूज करना और अदरक को छील के डालना ताकि उसमें मिट्टी ना रहे। नमस्कार, मेरे वीडियो को सब्सक्राइब कीजिए।